चाय बनानी होगी तो बेचारे हमारे चाय की चूल्हे में अपन चूल्हे पर आज हालत ज्यादा बड़ी बात नहीं करे, कम से कम ये पुरानी लकड़ी जो है घर के अंदर, हाँ हाँ बड़ी बढ़िया, हाँ हाँ वही मेरे मामा घेर में देखी खड़े हुए वीडियो बना रहे सब बोलिए मैं बनाऊं यहाँ से पकड़ ले डाल दिया आप मैं बोला थोड़ा ला लो आठ की गोटी होगी कितना समय यही समय से वही उसी की वजह से भाग की थी, पसंद कर दो यार, बड़ी अच्छी भाग है। देखो जी कोई पैसे वाला है तो उसके साथ परेशानियां हैं, गरीब है आदमी हर तरह का है, सबके साथ परेशानी आ मान लो आप कितने पैसे वाले हो जो कहीं ना कहीं आपके साथ प्रॉब्लम जरूर हो, जो भी गरीब है समाज में, बस सबके साथ परेशानी बस क्या लोग वहाँ पे मजा मार रहे हैं, अरे उससे पूछो कहाँ मजे हैं, मजे की परिभाषा क्यों बताओ, और क्या परिभाषा की क्या होती है, क्या ही देंगे और क्या इसके ऊपर को आता है प्रोजेक्ट लगाने का, इसके ऊपर जो हालात मेरे सामने हो रहे हैं उसके अलग हो सकते हैं, कोई दिक्कत ना हो तो अभी पड़ी है लगा दें क्या वीडियो बना रहा है वीडियो फिल्म तेल डाल दे, तेल सही है, चैन सही है, हाँ चैन अबे डालो बाबू चलो चलो हमारे जोर चलो इधर